द स्नीज। स्नीज यानी छींकना। राइटर कौन है इसके? एंटोन चेखव। क्या नाम है लेसन का? द स्नीज। स्नीज यानी छींकना, और द लगा है मतलब है कि स्पेशल छींके, है ना। इससे क्या हुआ, इसकी पूरी स्टोरी दी है। तो द स्नीज, राइटर एंटोन चेखव, ये जरूरियात है। अब इसमें 4 प्रश्न महत्वपूर्ण हैं। पहला क्वेश्चन है हु वॉज, इसका आप नाम पढ़ लीजिए, शेरविकॉव। शेरविकॉव, क्योंकि स्पेलिंग थोड़ी सी अजीब है इसलिए आपको पढ़ने में दिक्कत आएगी। हु वॉज शेरविकॉव, तो हु को हटा दीजिए, ठीक है। तो हु वॉज शेरविकॉव? शेरविकॉव वॉज क्या था? अ माइनर ऑफिशियल। क्या था शेरविकॉव? माइनर ऑफिशियल, छोटा अधिकारी, ठीक है। हु वॉज शेरविकॉव। अब शेरविकॉव की स्पेलिंग आपको इसमें तो याद नहीं करनी है, ठीक है, क्योंकि प्रश्न में दे रखी है। पर चूंकि ये स्पेलिंग इतनी कठिन होती है तो आप लिखते समय, इसको कॉपी करते समय ध्यान रखें कि आप क्वेश्चन से ठीक वैसी की वैसी स्पेलिंग डालें। हु वॉज शेरविकॉव? शेरविकॉव वॉज माइनर ऑफिशियल। हु वॉज शेरविकॉव? हाँ, छोटा अधिकारी था शेरविकॉव। अब ये पूछा अगला क्वेश्चन, व्हाट वाज शेरविकॉव डूइंग इन द अपेरा हाउस? अपेरा यानी नाटक, और अपेरा हाउस यानी थिएटर, जहां पर नाटक होता है। प्रश्न ये पूछा है व्हाट वाज शेरविकॉव डूइंग इन द अपेरा हाउस? शेरविकॉव थिएटर में क्या कर रहा था? तो हम क्या लिखेंगे, ये शेरविकॉव वाज वॉचिंग, शेरविकॉव वाज वॉचिंग अ फेमस ओपेरा, है ना। और इन द ओपेरा हाउस वो तो क्वेश्चन में ही दिया हुआ है, ठीक है। शेरविकॉव वाज वॉचिंग अ फेमस ओपेरा, मतलब शेरविकॉव क्या कर रहा था? शेरविकॉव एक प्रसिद्ध नाटक देख रहा था। कहाँ देख रहा था? ओपेरा हाउस। ओपेरा हाउस यानी थिएटर। तो शेरविकॉव क्या कर रहा था? शेरविकॉव वाज वॉचिंग अ फेमस ओपेरा इन द ओपेरा हाउस। अपेरा हाउस की स्पेलिंग भी उसमें दे रखी है, तो आपको सिर्फ क्या याद करना है? वॉचिंग की स्पेलिंग और फेमस। शेरविकॉव वाज वॉचिंग अ फेमस अपेरा। चलिए अगला क्वेश्चन है व्हाट हैपेंड इन द अपेरा हाउस? अपेरा हाउस में क्या हुआ? आपने स्टोरी पढ़ी है, अपेरा हाउस में क्या हुआ? थिएटर में क्या हुआ? क्या हुआ? शेरविकॉव ने छींक दिया, लेकिन छींका भी किस पे? ओल्ड मैन पे। या आप ऐसा भी लिख सकते हैं, आपको जो सुविधा लगे। शेरविकॉव, ये तो क्वेश्चन से ही लिखेंगे, व्हाट हैपेंड नहीं, शेरविकॉव की स्पेलिंग यहाँ आपको याद करनी पड़ेगी कि क्या हुआ अपेरा हाउस में। तो शेरविकॉव स्नीज्ड ऑन एन ओल्ड मैन। अगर आप ये नहीं लिखना चाहते, ऑन एन ओल्ड मैन भी लिख सकते हो, या शेरविकॉव स्नीज्ड ऑन जनरल, ठीक है। और सबसे पहली चीज ये है कि उसको शर्म आई थी कि भाई मैंने एक बुजुर्ग व्यक्ति के ऊपर छींक दिया, तो इसलिए हमने लिख दिया शेरविकॉव स्नीज। अब चूंकि शेरविकॉव की स्पेलिंग याद करनी है, ठीक है, आप कैसे याद करेंगे? TCHER, आप टीचर वाली स्पेलिंग का ई हटा दीजिए, ठीक है। टीचर की स्पेलिंग आप लिखते हैं, क्या लिखते हैं? TEACHER, तो आप ये हटा दीजिए। क्या हो गया? TCHER, TCHER, शेरविया VIA और KO AA, याद रहेगी? क्या होगी स्पेलिंग? TCHER VIA KO AA। ठीक है, टीचर का ई हटा दिया, TCHER VIA KO AA। शेरविकॉव। स्नीज्ड की SNEEZED, ठीक है। ऑन एन ओल्ड मैन। अगला प्रश्न है व्हाट डिड शेरविकॉव्स वाइफ एडवाइस हिम? शेरविकॉव की पत्नी ने क्या सलाह दी? शेरविकॉव की पत्नी ने क्या सलाह दी? शी एडवाइज्ड हिम, SE लिख दीजिए। हाँ,
शी एडवाइज्ड। जो सी होता है, एडवाइस की स्पेलिंग दोनों होती हैं, ADVICE ये नाउन होता है, और ADVI जब हम यहाँ एस लिख देते हैं तो ये वर्ब हो जाती है। तो चूंकि सिर्फ सलाह की बात नहीं कर रहे हैं हम, है ना। गुड एडवाइस तो ADVIS लिखेंगे, और यहाँ पे सलाह दी वर्ब है, इसलिए शी एडवाइज्ड हिम क्या आ जाएगा, टू गो टू जनरल, एंड क्या, अपोलोजाइज मतलब माफी मांगना। क्या सलाह दी उसने, शी एडवाइज्ड हिम टू गो टू जनरल। क्या एडवाइस किया, टू गो टू जनरल एंड अपोलोजाइज। अब अपोलोजाइज की स्पेलिंग याद करनी है, अपोलो तो आप याद कर ही सकते हो, पोलो खाते ही हो, है ना। अपोलो POLO पोलो, और GIZ APOLOGIZ, ठीक है, याद हो गया। हाँ, फिर से देख लीजिए, हु वाज शेरविकॉफ, शेरविकॉफ वाज माइनर ऑफिशियल, ठीक है। और व्हाट वाज शेरविकॉफ डूइंग इन द ओपेरा हाउस, शेरविकॉफ वाज वाचिंग अ फेमस ओपेरा इन द ओपेरा हाउस। What happened in the opera house? Sherikov sneezed on general, याद कर लीजिए, Sherikov sneezed on general. What did Sherikov's wife advise him? Sherikov की पत्नी ने क्या सलाह दी? She advised him to go to general and apologize. To go to general and apologize, ठीक है, याद हो जाएगा। चलिए अब इसको लिख लीजिए आप।